बॉय फ्रॉम पार्क। तो जैसे कि मैंने आप लोग को कल की वीडियो में बताया था कि हमने अपनी चीज़ें इंचांट करी है डायमंड वगैरह की, तो मैं आज आप लोग को दिखाऊं कि हमने अपना आर्मर भी इंचांट कर लिया है और जब भी हमारी एक्सपी भी कम हो चुकी है। तो अभी तो रात हो चुकी है, तो पहले हम सो जाते हैं। वही सुबह हो चुकी है और गाइस हमें एक शील्ड भी बनानी है अपने लिए। तो पहले हम देखते हैं शील्ड कैसे बनेगी। ओके गाइस हमें प्लैंक चाहिए। हम पहले देखते हैं कि हमारे पास नीचे प्लैंक पड़े हुए हैं, तो हम वहाँ से ले लेते हैं प्लैंक। गाइस प्लैंक तो हमारे पास सिर्फ 2 है। गाइस 4 प्लैंक ये हो गए और गाइस हमारे पास गोल्ड और भी गोल्ड और आयरन और पड़ा हुआ है। तो इसको भी ऊपर वाले फ्लोर पे ले जाते हैं और यहाँ से भी हम अपने 2 प्लैंक ले लेते हैं। गाइस हमारी शील्ड बन चुकी है, तो अभी हम जल्दी से लगा लेते हैं शील्ड। क्या बात है यार। गाइस हमारी शील्ड भी रेडी है और अब ये जो हमारे पास आयरन और पकड़ा है। तो गाइस हमारे पास डायमंड भी 4 है। तो गाइस अभी हमें अपना खेत चेक करना है, जो कि सिर्फ एक वीक उगना बाकी है, बाकी तो सारी उग चुकी है। गाइस मैंने आपको जो बोला था यहाँ के लिए हमें क्वाड ब्लॉक चाहिए, तो इसके वजह हम अपना फूल लगा देते हैं। पहले एक बार और चेक करते हैं हमारे पास। गाइस वाइट वूल है, हम यही लगा लेते हैं। हम एक काम करें, इस गिलास को हम तोड़ देते हैं। अब हम अपना घर चेक करते हैं। ठीक है गाइस, जबरदस्त लग रहा है हमारा घर। तो अभी एक काम करते हैं, हम सबको ही तोड़ लेते हैं। हमारे शुगर केन भी कुछ सूख चुके हैं। गाइस पहले तो हम ये सीड यहाँ पर लगाते हैं।
गाइस ये हमारे सीड भी लग चुके हैं और गाइस हमने जो ये शुगर केन और वीट कलेक्ट करी है इसे हम चेस्ट में रख देते हैं। ये भी हमारी कुछ पक चुकी है, इसको भी हम रख देते हैं अपने चेस्ट में। तो गाइस हमें बनाना है एनविल, तो हम देखते हैं एनविल किससे बनता है। ब्लॉक ऑफ आयरन, आयरन इंगट। ठीक है गाइस, हमें 3 ब्लॉक ऑफ आयरन बनाने हैं। क्योंकि गाइस हमारी जो बुक रखी है उससे भी हम इंचांट कर लेते हैं कुछ चीजें। सबसे पहले हमें ब्लॉक ऑफ आयरन बनाने हैं, आयरन ब्लॉक। ये बन चुके हैं और अब हमारा एनविल भी बन चुका है गाइस। और हम क्या बनाए गाइस, हम प्रेशर प्लेट बना लेते हैं। ठीक है, इतनी बहुत है कि हमें सिर्फ ऊपर वाले फ्लोर पे ही लगानी है। गाइस हम पीछे वाले यहाँ पर भी हम लगा देते हैं। ठीक है गाइस, जबरदस्त हो गया यार ये तो गाइस अभी हमें क्या करना है, इस एनविल को हम रखते हैं इसी के बराबर में। और ये कुछ हमारी जो टूट है इसको भी निकाल लेते हैं। और हमारी एक हो जाती है। गोल्ड को रख देते हैं। गाइस हमारा एनविल भी रेडी हो चुका है, तो अभी हम ये डायमंड पिकेक्स के ऊपर लगाएंगे। अगर इसकी बुक हुई तो यस ये लग जाएगी मेरे ख्याल से। गाइस क्या बात है यार। और अब हम अपनी पिकेक्स पे ये देखते हैं ये लगती है या नहीं। यो क्या बात है यार। गाइस हमारी फुल तरीके की चीजें इंचांट हो चुकी है। अभी हम और डायमंड माइनिंग करेंगे आगे जाके। यहाँ पर हम अपनी डायमंड शवल बनाएंगे, डायमंड हो, डायमंड एक्स बनाएंगे, उसको भी फिर इंचांट करेंगे। गाइस ये हमारी हो चुकी है और अभी हम अपनी तलवार जरा चेक करते हैं। वन मिनट गाइस, चलिए हम अपनी, बल्कि हमारे पास तो
की अब जरूरत नहीं है गाइस। अब तो डायरेक्ट ही हमारा गेट खुलेगा। तो अभी हम चेक करते हैं, हमारी इस ज़ॉम्बी को मारते हैं। क्या बात है गाइस, 2 बारी नहीं ये मर गया। और अब बारी आती है हमारी पिकैक्स चेक करने की। क्या बात है यार, गाइस अभी हम क्या करते हैं, इसको मारे अभी हम। चलो गाइस इसको छोड़े, हम अब एक अपनी गाय को मार लेते कि हमें खाना भी मिल जाएगा इससे। बस एक ही बार में मर गई है, क्या बात है यार। गाइस यहाँ पर भी हम अपनी प्रेशर प्लेट लगा दें। गाइस चले हम अपनी प्रेशर प्लेट यहाँ पर भी लगा देते हैं। गाइस आयरन की बना लेते हैं यहाँ पर भी, या गाइस एक काम करते हैं, चले आयरन की हम यहाँ पर बना लेते हैं। हमें 4 बनानी होगी क्योंकि एक गेट वहाँ का है और एक गेट बैक का है। तो गाइस हमारी ये भी रेडी। इसको हम रखते हैं, पहले लेदर रखते हैं। गाइस अभी नीचे चलते हैं, हम अपनी प्लेट लगाते हैं यहाँ पर। और गाइस हम यहाँ पर भी अपनी प्रेशर प्लेट लगाते हैं। तो गाइस हमें अंदर भी यहाँ पर लगानी पड़ेगी प्रेशर प्लेट। गाइस ये किस चीज़ की आवाज़ थी, आप लोग को तो पता है, मुझे इतना आइडिया नहीं है माइनक्राफ्ट के बारे में। गाइस हम अंदर के लिए भी यहाँ पर प्रेशर प्लेट बना लेते हैं। तो गाइस हमारे अंदर के लिए भी प्रेशर प्लेट तैयार हो चुकी है। और अभी हमें क्या करना है कि हमारे जो बोल्ट पक रहे थे उसको हम निकाल लेते हैं, या हमने निकाल लिए सारे। गाइस यहाँ पर हम अपनी प्रेशर प्लेट रखते हैं और यहाँ पर रखते हैं। तो गाइस ये हमारा रेडी हो चुका है। और आगे देखेंगे हमें डायमंड भी माइनिंग करने होंगे, और अच्छे अच्छे आइडिया से हम अपने घर भी डेकोरेट करेंगे। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।